Hello friends, welcome to our YouTube channel, my son YouTube channel the अनिरुद्ध। देखो ये जो मेरा जो बेटा है इसका तबीयत 2 दिन से ठीक नहीं है। देखो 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 मतलब ये इतना स्ट्रांग है कि कितना भी बुखार हो कुछ भी हो मतलब ज़्यादा रोता नहीं है। खांसी हो रही है आपा तो ज़्यादा रोता नहीं है, लेकिन 2 दिन से ना वो आँख भी नहीं खोल रहा था। ऐसे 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 सो के रहता था। तो मैं जब बच्चा बीमार होता है तो आप लोगों को पता ही होगा, जो माएँ हैं यहाँ पे कितना माँ के लिए कितना कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन हो जाती है जब बच्चा बीमार होता है। तो देखो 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 सोना, देखो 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 पापा, गणपति बाप्पा मोरिया, गणपति बाप्पा मोरिया, गणपति बाप्पा मोरिया, गणपति बाप्पा मोरिया। सोना बाप्पा कहाँ है, सोना बाप्पा कहाँ है, कहाँ है मेरा लल्ला, कहाँ है मेरा लल्ला, मेरा लल्ला कहाँ है, मेरा लल्ला कहाँ है। गणपति बाप्पा मोरिया, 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 गणपति बाप्पा मोरिया। देखो जब ये गणपति बाप्पा का नाम सुनता है ना तो बहुत ही खुश हो जाता है। जैसे देखो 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 देखो, गणपति बाप्पा मोरिया, गणपति बाप्पा मोरिया, गणपति बाप्पा मोरिया, गणपति बाप्पा मोरिया। ठिन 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 ठुन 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 ठुन। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। दोस्तों जब ये शिव जी का नाम सुनता है, गणपति बाप्पा का नाम सुनता है, राम जी का नाम सुनता है, भगवान कृष्ण का नाम सुनता है, तो वो कितना भी रो रहा हो चुप हो जाता है। तो इसका यही नेचर देखकर मेरे जो ससुर जी है इसका नाम रखा है अनिरुद्ध। अनिरुद्ध, दिस इज़ द ओदर्स नेम ऑफ लॉर्ड कृष्णा। और उनका जो नाती था उनका नाम भी कृष्ण अनिरुद्ध था। तो आज के लिए दोस्तों उतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट।